अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में महफूज होंगे। मैं ईमान ज़हरा और आज हम लोग बना रहे हैं दाल माश फ्राई। आपने अक्सर मुख्तलिफ़ होटल्स में फ्राई दाल खाई होगी, लेकिन आप जब घर में बनाते हैं तो उसका वो टेस्ट नहीं आता, मज़ा नहीं आता। तो हम आज आप लोगों को बताएंगे कि वो कैसे बनते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम लोगों को चाहिए 1 अदद छोटी प्याज, 2 अदद टमाटर, 1 अदद सब्ज़ मिर्च और लहसुन। इन तमाम को ब्लेंडर में डालकर हम लोग इनका पेस्ट बना लेंगे।
अब ये मसाला इसमें ऊपर से डाल दें और इसको अच्छी तरह से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद हमारी मज़ेदार सी दाल माश तैयार हो जाएगी। तो गाइज़ ये देखें, हम लोगों की बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी सी दाल माश तैयार हो गई है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसी बनी है। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हमें सपोर्ट करें बहुत ज़्यादा। इसी तरह नई नई चीज़ें लाएंगे आपके लिए। अपने घर में रहिए, महफूज रहिए, अपनी हिफाजत करें, अपने प्यारों की हिफाजत करें और स्टे होम, स्टे हेल्दी।